वालेकुम कैसे सब दोस्त उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त अल्लाह के कर्म फजल से ठीक ठाक होंगे मैं हूँ असनै आफ्ताब आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हरल पिजन क्लब आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों के साथ अपनी डेली की रूटीन जो है वो शेयर करने वाला हूँ कि कैसे मैं अपने परिंदों को दाना और पानी डालता हूँ तो आइए दोस्तों आज की वीडियो को करते हैं स्टार्ट अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब बेल को कर दीजिए क्लिक ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच सके तो सबसे पहले अपने खुडे जो हैं उनके ला को कह लेते हैं ओपन यहाँ पे चाबियाँ पड़ी हैं चाबियाँ उठाने के बाद आप दोस्तों को बता दूँ कि हमारे खुडे के हर एक खुडे के आगे हमने एक अलीहद अलहदा पर्दा लगाया हुआ है जो कि सारे के सारे अभी नीचे हैं स्टेप बाय स्टेप सबसे पहले हम इन पर्दों को ऊपर उठा लेते हैं ये दूसरे का उठा लेते हैं और ये तीसरे का इसी तरह सेम चौथे का और फिर इस पांचवें का अब इसमें मुर्गे हैं तो इसको अभी नहीं उठाते पहले इस पर चूज़े हैं इसमें लक्के कबूतर और बलैती कबूतर हैं इसमें सिर्फ़ लक्के कबूतर हैं और इधर एक जोड़ा घुमरे हैं वो रखे हुए हैं और इधर देसी हैं सबसे पहले मैं काम करता हूँ देसी कबूतरों की लॉक ओपन करता हूँ स्टेप बाय स्टेप मैं क्योंकि इनको अलग-अलग दाना खिलाऊँगा क्योंकि ये बाद में दूसरे खुड्डे में चले जाते हैं और दूसरे खुड्डे में जाने की वजह से ये अंडे ख़राब कर देते हैं सबसे पहले इसका लाक ओपन कर लेते हैं लॉक ओपन हो गया अब दूसरा काम है कि मैं जिस बर्तन में दाना डालना है मैंने उस बर्तन को उठा के उसमें दाना डाल देता हूँ इस बर्तन में मैंने दाना डालना है क्योंकि इस बर्तन में दाना डालने से आपका दाना जो है वो ज़ाया नहीं होगा ठीक है इसके बाद दूसरा काम मैंने करना है कि ये जो कल वाला पानी है इसको अच्छे तरीके से बर्तन को साफ़ कर लेना है और ताज़ा पानी जो इसमें डाल लेना है तो आइए सबसे पहले ताज़ा पानी डाल लेते हैं तब तक मैं इनको ओपन कर देता हूँ ताकि ये अच्छे तरीके से दाना खा लें और तो साथ में जो है ना पानी भी रख दूंगा। अभी ये देखें बाहर आ रहे हैं ये मेरे देसी कबूतर हैं एक साइड पे मैंने देसी कबूतर रखे हुए हैं ये सारे ऐसा ऐसा, ऐसा बाहर आके दाना खाना स्टार्ट कर देंगे जैसा कि आप ये देख रहे हैं ये दाने के पास जा रहे हैं और इन्होंने खाना भी स्टार्ट कर दिया है दूसरों को भी मैं निकाल लेता हूँ इनमें से खुडे के अंदर एक जो है वो अंडों के ऊपर बैठी हुई है फीमेल जो है एक अंडों के ऊपर बैठी हुई है और ये बच्चे हैं और एक अंडा ये है ये अंडा पता नहीं किसका है इसको भी चेक कर लेता हूँ कहीं ये इसका तो नहीं है आई थिंक ये अंडा खराब हुआ पड़ा है जिसका भी है इसको जाया कर देते हैं इनको भी बाहर निकाल देता हूँ ताकि ये दाना खा ले चलें जिसने खाना होगा वो खा लेंगे जिसने नहीं खाना वो नहीं खाएंगे अब ये मैं सिर्फ मैंने देसी कबूतर निकालें और ये अंडा जो है ये ख़राब हो गया इसको ज़ाया कर देता हूँ फ़िलहाल के लिए यहाँ पे रख देता हूँ बार बाद में इसको ना दूर फेंक दूँगा अब इस बर्तन को अच्छे तरीके से साफ़ करके तब तक मैं पानी डाल लेता हूँ अब इस बर्तन को अच्छे तरीके से आपने साफ़ कर लेना है ताकि कोई भी किसी किस्म का जो ल वाल वाला पानी है और जो इसका इसमें जो ये आप देख रहे हैं रंग चेंज होता है पानी का पंजाबी में पंजाबी में इसको जनाब बोलते हैं कि वो जैसे लोहे को जंगार लग जाती है वैसे बर्तन को भी लग जाती है पंजाबी में भी मुझे नहीं पता इसको क्या बोलते हैं खैर इसको आपने अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है अच्छे तरीके से अंदर और बाहर से बर्तन को साफ़ करने के बाद आपने इसमें डाल लेना है पानी अब ये देखें अच्छे तरीके से मैं हिला रहा हूँ लेकिन पानी अभी साफ़ है इसका मतलब ये हुआ कि बर्तन अच्छे तरीके से साफ़ हो गए ठीक हो गया अब आपने इसमें पानी डाल लेना है मतलब मैं इसमें अब पानी डाल लेता हूँ और पानी को अपने कबूतरों के पास रख दूँगा वो अच्छे तरीके से पीना स्टार्ट हो जाएंगे तो जिन कबूतरों ने दाना खा लिया अब वो पानी पीना स्टार्ट उन्होंने कर दिया अपनी हसब ज़रूरत जितनी इनको भूख है जितनी इनको प्यास है ये उतना ही दाना खाएंगे और उतना ही पानी पीएंगे अब ये देखें ये बहुत ही अच्छा मेरे पास देसी और टैडी नस्ल का कबूतर है जो आप देख रहे हैं कितना प्यारा लग रहा है अब इन लोगों ने इनको भूख नहीं है ये दाना और पानी जितना इन्होंने खाना पीना खा ये पी लिया इन लोगों ने अब दूसरे की बारी है अब इनको मैं बंद कर देता हूँ डेली से डेली मैं ऐसा ही करता हूँ पहले एक खुडे के कबूतर निकालता हूँ <coughs> उनको दाना और पानी खिलाने के बाद फिर मैं दूसरे खुडे के कबूतरों को निकाल लेता हूँ अब इसको बंद कर लेता हूँ अब दूसरे की बारी आ गई इसके लाग ओपन करने के बाद इसको भी मैं कर देता हूँ बिल्कुल ओपन ताकि ये सारे के सारे जो मेरे पास लगे कबूतर ये बाहर आए दाना और पानी अच्छे तरीके से खा पी लें ये देखेंगे इसमें मेरे पास रेड टेल वाले इसमें मेरे पास ब्लैक टेल वाले इसमें मेरे पास एक ये रेड फीमेल है और मेरे पास इधर ये रहे हैं ये ब्लैक है मेरा खूबसूरत ब्लैक जोड़ा ये दाने खा रहे हैं पहले दाने खाएंगे उसके बाद पानी पीएंगे ये रेड टेल वाले इसमें ये जो बड़े हैं फीमेल और मेल और अब इस दरमियान में जो दो बैठे हुए हैं ये इनके बच्चे हैं इनके चिक्स हैं ये बड़े हैं एक जो वो ऊपर जा रहा है और एक ये इधर जो राइट साइड पे ये दाने खा रहे हैं ये माँ और बाप हैं ये इनके दो बच्चे हैं इन्होंने दाना और पानी अच्छे तरीके से खा लिए अब इनको कर देते हैं बंद ये बच्चा जो है ये बंद नहीं हो रहा खैर है अब इनको बंद करते हैं ये खुद ब खुद ही इधर आ जाएगा और फिर इनको खोल लेते हैं जनाब तीसरे खुडे में मेरे पास जो हैं इसमें भी एक जोड़ा लके कबूतरों का है और बाकी मेरे पास वलैती और एक जोड़ा देसी कबूतरों का है इनको निकाल लेते हैं जो देखें मस्तियाँ करके निकल रहे हैं और ये जो मेल है ये अपने बच्चे को फीड दे रहा है <coughs> देखें मेल अपने बच्चे को अच्छे तरीके से फीड दे रहे हैं क्योंकि इनका एक बच्चा जो है वो मर गया था और अब ये दूसरे बच्चे को ना अच्छे तरीके से मेल जो है वो फीड दे रहा है और इसकी जो फी है वो देखिए अंडों के ऊपर बैठी हुई है अब मैं अपने चूजों के लिए इसमें फीड डाल लेता हूँ ताकि इसमें फीड जो है वो ज़ाया नहीं होती अब मैं ये अपने चूज़ों को डाल देता हूँ ये देखें ये नीचे फीड है इसमें अगर होगी तो ये ख़राब नहीं होगी इसमें भी अच्छे तरीके से खाएंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं अब यहाँ से ये जो चूज़े फीड खा रहे हैं इसमें से एक दाना भी नीचे नहीं गिरेगा और ये ज़ाया नहीं होगा कुछ जो है वो तो खाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है और कुछ जो है उनसे खाया नहीं जा रहा खैर कल उस बड़े बर्तन में डालेंगे फीड आज इस छोटे बर्तन में डालिए तो यहाँ से ये अच्छे तरीके से फीड खाएंगे थोड़ी देर के बाद इनको पानी डालते हैं इधर देखें ये सारे कबूतर जो हैं छत पे बड़े मज़े के साथ घूम फिर रहे हैं तब तक मैं ये जो पानी है इसको उठा के ना उन चूज़ों को डाल देता हूँ ताकि साथ, साथ वो पानी भी पी लें इधर हो जा कि नहीं इधर हो जा बेटा इधर मैं पानी भी रख देता हूँ ताकि ये पानी भी साथ साथ पी लें ये देखें कितने मज़े के साथ अब ये ना इन्होंने पानी पीना स्टार्ट कर दिया आपको बताता चलूँ ये मेरे पास टोटल जो चूज़े निकले थे वो तकरीबन आठ और पाँच तेरह तेरह और तीन सोलह निकले थे जिनमें से ये पाँच बच गए बाकी ग्यारह के ग्यारह जो हैं वो मर गए खैर उनको बीमारी लग गई थी मुझे पता नहीं चला था नहीं तो उनका मैं अच्छे तरीके से इलाज कर लेता मेरे दोस्तों अब बारी आ जाती है खुमरों की खुमरों के लिए मैंने अलग से बाजरा लेकर रखा हुआ है ये देखें ये मेल है ये जो वाइट है और वो जो है वो फीमेल है कितने प्यारे लग रहे हैं इनको मैं डालूँगा ये बाजरा है और ये बाजरा खाना स्टार्ट कर देंगे तो इनको थोड़ी देर तक मैं पानी भी डाल दूँगा पहले ये अच्छे तरीके से बाजरा खा लें अब इनको दाना और पानी पिलाने के बाद अब बारी आ जाती है बड़े मुर्गों की मुर्गे और मुर्गी की तो आइए दोस्तों अब उनको दाना और पानी डालते हैं ये देखें कितने मज़े के साथ दाने खा रहे हैं ये मेरे पास तीन वाइट मुर्गियाँ हैं और एक मेरे पास हीरा मुर्गा है ये मेरे पास चार हैं जिसमें मेरे पास चार मुर्गियाँ थी एक मुर्गी जो है वो मर गई है ऑलरेडी उसकी वीडियो आपको चैनल के ऊपर मिल जाएगी अब ये दाना खा रहे हैं दाना खाने के बाद साथ ही मैंने पानी भी रख दिया है ये पानी भी पिएगी और सुबह यानी कि अभी से लेके शाम तक ये छत के ऊपर ओपन ही रहेंगे इनको मैं बंद नहीं करूँगा रात को जब अंधेरा हो जाएगा तब मैं इनको बंद करूँगा ये थी जी हमारी ये हमारी डेली की रूटीन है इस तरीके से मैं अपने परिंदों को दाना डालता हूँ पानी डालता हूँ अगर वीडियो आपको हमारी अच्छी लगी है रूटीन आपको अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय ज़रूर देनी है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करना है ताकि दूसरे दोस्त भी इस वीडियो को देख के इंजॉय कर सकें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त अल्लाह फ़िर अपना रखिए ख्याल